Deci este la bază de la declarația și mai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا صدق الله العظيم. ذکر متعلق حدیث کے لیے میں عبداللہ بن عباس کا وہ تشریف ہے آ
اس پر حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم چلان ہمائی اور خود احتساب کے حوالے سے ہماری 53rd نشست ہے. اس میں چند میں آپ سے بھی دیتا ہوں جہاں چند دوست بھی آ رہے ہیں ڈاکٹر ماشاءاللہ آئے ہیں تو ان کو موقع ملے دوستوں کو بھی سننے کا اور ان کو بھی سنانے کا. میں آج صبح آتے ہی ایک چیز شیئر کر رہا تھا کہ آج سے چند سال پہلے پہ بھی 6-7 سال پہلے میرے اپنے آفس میں نوجوان جاب کرتا ہے اور اس کے گاؤں میں کوئی جھگڑا ہوا اور اس کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ کروا دیا گیا تو اس کا کیس اریسٹ کر لیا گیا اس سے. اور جبکہ وہ آفس میں سارا دن میرے پاس رہا آفس میں تو ہیڈ مارا تھانے مجھے تھانے جانے کا ایک فارم ہوا اور وہاں پہ 150-200 افراد گاؤں کے بڑے معززین تشریف فرما تھے اور وہ سارے گواہی دے رہے تھے کہ یہ بچہ جو ہے انسان جو ہے یہ لڑائی میں شریک تھا اور اس نے وہ پتہ نہیں یہ پکڑا ہوا تھا اور وہ پکڑا ہوا تھا. میں بالکل سرکار گیا کہ یہ کیا کر رہے ہیں سارے لوگ, سارے جھوٹ بول رہے ہیں, ایک آدھ جھوٹ بول رہے ہیں, سارے کٹے اجتماعی طور پہ جھوٹ بول رہے ہیں. مجھے بالکل اعصاب جو ہے نا پکڑ کے عجیب میرا حال ہوا. تو میں نے کہا کہ یہ تو میرے پاس سارا دن آفس میں رہا ہے تو آپ سب کہہ رہے ہیں وہاں پہ تھا تو اس کی کوئی بدلو یا کوئی اس کا کوئی جن شنا آ گیا ہو, باقی مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا آپ کو کیا کہہ رہے ہو. لیکن میں اللہ کے فیصلے کے اوپر یہ کہتا ہوں کہ اللہ نے تو قرآن میں طریقہ بتایا جب دو گروہوں میں جب اس طرح کا معاملہ ہو کہ اگر اس حوالے سے میں جھوٹ بول رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ کی میرے پہ لعنت ہو, اور اگر آپ ایک ایک فرد کی طرف میں اشارہ کر کے کہا مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا میں کسی دلی سے بات کر رہا ہوں آپ لوگوں سے, اگر آپ جھوٹ بول رہے ہو تو اللہ کی آپ کے اوپر لعنت ہو, ایک ایک فرد کا نام لے کے آئی ایم سوری. میں جذبات تھوڑا ہو گیا اور شاید ہماری تھوڑی ہوتی بھی ہے ہم لوگ جب اس سارے میں ایسے سکتے میں جیسے جیسے زلزلے کی کیفیت ہوتی ہے اور وہ بالکل عجیب سی کیفیت ہوگی اور وہ ایسا جو ہے فیصلہ میری گواہی کے اوپر ہمارے آفس کے لڑکے کے حق میں دے دیا اور وہ جو اتنی بھیڑ تھی. تو میں نے بات پوچھا آپ لوگوں نے کیوں جھوٹ بولا ہے, کہتے ہیں بہت جی تمہیں نہیں سمجھ آنی ساڑا تڑا ہوتا ہے. اور میں کہیں لاہ لڑکی تڑا کا مصیبت ہوتی ہے, سچ بولو تڑا تڑا کا ہوتا ہے, کہتے نہیں تمہیں نہیں سمجھ آنی تڑے کا ٹورنا پیدا سامنے گئے. میں کہا اوکے یہ میں صرف خود احتسابی کے حوالے سے کہ ہمارا اوور آل ہم سب فیس کرتے ہیں نا, میں بھی اپنے گھر میں فیس کرتا ہوں, اپنے معاشرے فیس کرتا ہوں, آپ بھی فیس کرتا ہوں. ابھی مجھے تو بات ایسا لگتا ہے کہ شاید ہمارا احتساب ہمارے اپنے بچے کریں گے, ہمارا احتساب, اور میں اپنے بچے سے روز کرواتا ہوں اپنا احتساب. میں گاڑی میں بیٹھتا ہوں تو مجھے فورس کرتا ہے کہ پاپا بیٹھ جاؤ, مجھے فورس کرتا ہے, اور بات لاپرواہی ہوتی ہے موبائل اتارنے بالکل بینک اتار رہی ہے بھول جاتا ہوں تو مجھے فورس کر کے, میرا بیٹا 7 سال کا بھی نہیں ہوا, پاپا بیٹھ جائے. دوسرا میں کانوینٹ میں بیٹی کو ڈراپ کرتا ہوں, واپسی بھی APS جانا ہوتا ہے تو پیدل روڈ سے گزرتا ہوں تو بعد تک سپیڈ میری 10 کلومیٹر جو ہے نا اپ ہوتی ہے. انہوں نے کبھی توجہ نہیں دی کہ یہ سپیڈ لیمٹ لکھی ہے 50, ویسے کتاب میں تو پڑھا ہوا تھا. ہی فورس می, وہ دیکھیں ادھر کیا لکھا ہوا ہے 50 اور آپ نے کیا لکھ کر رہے ہو 60 پہ پہنچ گئے ہو. یہ میں چھوٹے سے بچے کی بات کر رہا ہوں کہ وہ فورس کا اجکین آپ کے بچے بستر کرتے ہیں, سب بچے آج کی جنریشن ہے ایک خاص سے بات ان پر بڑھ رہی ہے. اور یہ چیز میں روز دیکھتا ہوں اپنے بیٹے کے ساتھ. اسی طرح چند دن پہلے میں سکول چھوڑ کے تو تھوڑا شائی ہو کے مجھے کہتا ہے پاپا ایک بات کر رہی ہوں, میں بیٹا کیا کر رہی ہوں, آپ نے جاتے ہوئے نا پھول لے لیا. میں نے کہا میں نے پھول کیا کر رہی ہے, کہتا ہے یہ پھول جا کے اپنے ماما کو دے رہی ہے. میں نے کہا بیٹا ماما سبزی مانگتی ہے, گوشت مانگتی ہے, فروٹ مانگ, یہ پھول کیا کرے, وہ آپ سے پیار کرے گی. اچھا میں کہا ایک دادا میں اس کا مطلب کہ میرے کو کمی اس نے دیکھی ہے کہ اپنی میں بیوی کے ساتھ کوئی بات میں بھی کرتا ہوں, جیسے میں آپ کو جوائن کر اپنی بات کر رہا ہوں آپ سے. اور میں نے احمد جویز صاحب کا میرے پہ بہت اثر ہے, ان کی شخصیت کا جو اقبال کہنے والے ہیں ان کا میں نے سنا اور ان کی زبان سے کہ انسانی ذہن کی تشکیل میں بنیادی کردار نباتات اور جمالیت ہی حصہ ہے. جو انسان اپنے رب سے تعلق جوڑنا چاہتا ہے, اپنے نبی سے تعلق جوڑنا چاہتا ہے, اس کو نباتات سے تعلق جوڑنا چاہیے, اس کو جمالیت ہی حصہ پیدا کرنی چاہیے. اور انسان کے اندر ایسی ان نو طریقے سے چینج آتی ہیں کہ انسان بدلتا ہے.
तो ये बात मैंने बहुत पहले सुनी थी उनसे, और मैं जब अपने बिजनेस के लिए बाहर जाता हूँ तो डायरेक्ट क्लब या फूल क्लब नहीं जा सकता, मैं उनके जू में चला जाऊंगा, उनके टेम्पल्स में जाऊंगा, उनके वो कब्रिस्तानों में जाके बैठूंगा कई घंटे, उनके घरों में शादी में जाऊंगा। तो जब उनके साथ में बैठता हूं तो मुझे लगता है कि मेरे जैसे इंसान है वो, मेरे जैसे जज्बात है, मेरे इस तरह महसूस करते हैं। एक और बात सुनाता हूं आपको, आई डोंट नो रेडीमेड है कि नहीं, मेरे पास दिल में आ गई मैंने आपसे करनी बात। मैं बैंकॉक से ताइवान पहुंचा तो वहां पे पार्टी अच्छा लगा बिजनेसमैन से, वो पांच छह लड़कियां इकट्ठी हो गई, मिस्टर असद आप थाईलैंड से आए हो, मिसाज बड़ा अच्छा होता है, मैंने मिसाज कराया होगा। मैंने उन्हें कहा कि मैंने मिसाज नहीं कराया। क्यों? मैं कहा मुझे मिसाज की तलब होती है तो मैं अहले को रिक्वेस्ट करता हूं, अहले को तलब हो तो मैं तो नहीं कर लेता। एक इनके अल्फाज थे, काश तो मेरा हस्बैंड होता। और उससे मैंने ज्यादा लगा कि ह्यूमन जज्बात जो है ना वो एक ही तरह के हैं, वो एक ही तरह महसूस करते हैं, वो अच्छाई बुराई यानी बेहयाई या हया का अंसर वो बड़े बाहर करते हैं। इसी तरह जिंदगी के मुक्ति पहलुओं पे हम सब तजर्बात करते हैं, से गुजरते हैं, सीखते हैं। और मेरा अपना एहसास है कि अगर तलबे साबित हो, अगर मेरे में वो बीज वो कैफियत पैदा कर दे, वो ख्याल जो है ना उसे पनपने दूं, मैं सिर्फ उसको बाहर ना रखूं, क्योंकि बाहर बड़ा बीज चुग लिया जाता है, बीज वो मिट्टी के अंदर जाता है, वो टूंगरता है, वो छोटी सी गुठली जो है ना तलब और दरख्त की शक्ल तैयार करती है। अगर मेरा ताल्लुक अपने दीन से है, अपने रब से है, अपने नबी से है, तो मैं उसको अलाइव करूं, मैं उसकी सीरत को अपनी जिंदगी का जुज बनाऊं। मेरे में बहुत सारी कमजोरियां हैं, हम सब में होती है, तो हम लोग एक एक करके चुने, एक एक करके एड्रेस करें और चुने, और उसके अंदर वो निखार लाए जो एक मंजरे मतलूब है कि जो हम सुनते हैं कि वो पत्थर भी रोते थे, वो लकड़ी दरख्त भी रोते थे, वो कमी महसूस करते थे। इसका मतलब है कि रहमतुल आलमीन का ताल्लुक इंसानों से बढ़ के उसकी मखलूकात जो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, ये मेरी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। असल में शायद छोटा मुंह बड़ी बात, सोसाइटी की तमीर हमारी शायद बड़ी मुख्तलिफ कर दी गई है। सोसाइटी की तमीर हमेशा रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती है, फराइज भी होती है, हकूक पे नहीं होती है। अगर हम सब, अगर टीचर पढ़ाएगा तो किसी का हक अदा हो जाएगा, अगर डॉक्टर अपनी जिम्मेदारी अदा करेगा वो किसी का हक अदा हो जाएगा। हम सब अपना अपना काम करें, हर गाड़ी का पुर्जा अपना अपना काम करे, गाड़ी बेहतरीन चलेगी। हम सब दूसरों को करना चाहते हैं, हम खुद नहीं होना चाहते, और यही शायद हमारा ड्रॉबैक है कि हम लोग जब तक हर फर्द अपने अंदर की रोशनी नहीं लाता, अपनी जिंदगी की किताब के सफात को ऐसा तहरीर नहीं करता कि वो रोल मॉडल बने और वो किताब जो जिंदगी की है वो एक टाइटल हासिल करे। जिस तरह आप बड़ी शख्सियात सियालकोट के अंदर बात करते हैं कि यहां पे मोहम्मद अली कादरी साहब एक बहुत बड़ा नाम थे, अल्लाह ताला उनकी मगफरत करे। इस तरह हकीम अब्दुल हई साहब थे, अल्लाह ताला उन पर भी रहमत करे, मगफरत करे उनकी भी। शाह मोहम्मद साहब का नाम आता है। इसी तरह यहाँ पे सियालकोट के अंदर हकीम अब्दुल हई साहब के अलावा हमारे जो बड़े नामों में आता है, उनका नाम क्या लेते हैं, जो आलू स्वीट चौक में सबके नाम इनका हमारे अंदर से वो चीजें क्यों कैफियत नहीं बनती। वजह यह कि हम शायद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अदा नहीं करते, बीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी या उसकी पोजिशन या उसको मट्टी में मुनासिब जगह पर होना चाहिए, वो पुंगरेगा और बड़ा दर्द बनेगा। इसी तरह इंसान जो उसका बुनियादी जिम्मेदारी या उसका तकाजा है अगर वो अदा करता है तो यकीनी तौर पे उसको डिलीवर करने की जगह पे आ जाता है। और ये चीजें शायद हमें सबको अपने आप से सवाल करना चाहिए और उसको आगे आगे उसको आगे बढ़ाना चाहिए जिंदगी के अंदर। और ये चीजें जितना जितना हम महसूस करेंगे सर, उतना उतना हम मुआशरे के लिए भी बेहतर इंसान बनेंगे और अल्लाह ताला की रजा के लिए और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए, उनकी उनके उसमें के मुताबिक जिंदगी गुजारने के लिए हम एक पूरी कायनात के अंदर उनके नुमाइंदे हैं। और नुमाइंदे बनने का हक तब तक अदा नहीं हो सकता कि इंसानों से बढ़ के हम मखलूकात में जाए।
कभी हम लोग यकीन करें गुजरावाला से गुजरते थे, अब तो वो इनामा रोड बन गई है, वो इतनी साफ सुथरी नहर और सारा सीवेज उसके अंदर डाला हुआ है। अब बड़े बैठे हैं पुल एक के पानी के अंदर साफ सुथरा था ना, जो हमें मछलियां पकड़ते थे। अब ये हमारे समाजी रवैये है, ये भी फ्राइज है, उसी तरह फ्राइज है जिस तरह नमाज फर्ज है। रोड का मामला हर अच्छा काम जिस तरह डॉक्टर फारूकी साहब से मैं कभी इस तरह की बातें करता था, वो कहते हैं देखो बेटा इल्मे नाफे और इल्मे गैर नाफे, ये हमारे यहाँ जो दीनी और बेदीनी इल्म की तकसीम है बिल्कुल गलत है। इल्मे नाफे जो हर वो कायनात की अच्छी चीज जो अल्लाह ताला की तरफ से अपने पैगंबरों के जरिए इंसानों के लिए लाई गई वो दीन है, और इसी तरह जो इंसानों के लिए शर है वो बेदीनी है। पर मैं थोड़ी सी आई सॉरी जो भी मेरे चेंज कर दी, मैं आगे बढ़ाता रहा हूँ तो अपने प्रोफेसर मुबारक साहब का दरख्वास्त करता हूँ, सदर मदरसा साहब तशरीफ लाए स्टेज के ऊपर, आगे हम लेके चलते हैं प्रोग्राम को। डॉक्टर यूसुफ फारूकी साहब प्लीज आइए, और दो साहब साहब प्लीज वाइस प्रेसिडेंट है जी हमारे सीनियर स्टडी सेंटर के, हम आगे बढ़ाते हैं प्रोग्राम को। बल सबसे अहम चीज यह है कि हम सर अपनी अपनी जगह पे अल्लाह के नबी के नुमाइंदे हैं, हमें उस एहसास को कोई दुनिया का इंसान करे या ना करे अपने अंदर के उस बीज को जो ये अल्लाह ताला ने सर अपने सर के अंदर छुपा के रखा है इसको एक्सप्लोर करना चाहिए, अपने अंदर दी हुई सलाहियतों को तलाश करना चाहिए। वो सलाहियतें जो अल्लाह ताला ने किसी मकसद के लिए पैदा की है, हर कायनात की तखलीक का वो मकसद है और उस बुनियादी मकसद के अंदर दूसरी मखलूकात को फायदा पहुंचाना, दूसरों के लिए ज्यादा बेहतर होना। तो ये सवाल अगर हम सब अपने से करें कि हम इस कायनात को इस मुआशरे को इस दुनिया को क्या दे रहे हैं, हम लेने का मामला बाद में आएगा, पहले दे क्या रहे हैं। अगर हम सब अपनी जिम्मेदारियां अदा करनी शुरू कर दें, अपनी ड्यूटीज अदा करनी शुरू कर दें, तो वो इस मुआशरे को इतना खूबसूरत बनाएगा कि ये खुद मुआशरा आपको जन्नत की शक्ल बन जाएगा। अब दो खूबसूरत बातें करता हूं आपसे, तो भी मुझे अपनी जेहन में आ गई। लास्ट टाइम डॉक्टर असद बनी साहब बैठे हुए हैं, मुझे कह रहे हैं यार हफ्ता एक बार है तो चलो जरा पायलट स्कूल चलते हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट करते हैं यहाँ पर फंक्शन कराइए, मैं पढ़ा वहां पर तो मेरा दिल का हाथ चलेगा। अब वहां गेट में एंटर हो रहे हैं तो इतनी सफाई वहां पे, गवर्नमेंट का स्कूल सफाई, बड़ा सरप्राइजिंग बात। अंदर गए हैं तो क्लासें बैठी, बच्चे पढ़ रहे हैं, कोई शोर-शराबा नहीं, कोई कुछ नहीं, एक्टिविटी हो रही है। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये तो बड़ा बेहतर है, कि तो बिल्डिंग थोड़ा हंसता है, कोई नहीं वो तो हो जाएगा, लेकिन ये खुशी हो रही है कि कोई वाली बार है जेड़ा कुछ ना मैंने तलीमी इधारों का जो हाल हो गया, और इतनी वो खुशी का बायस बना के अब कुछ कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ। इसी तरह उसी स्कूल के बाहर मैं एक दिन अपनी अहलिया के साथ गुजर रहा था, और ख्वाहिश अब्दुल जो फ्लाई ओवर है उसको चढ़ने से पहले मेरी अहलिया मुझे तवज्जो दिलाती है, सर वो देखे जो रेड़ी वाले खड़े थे उन्होंने हाथों में ग्लव्स पहने हुए थे, जो छलियां बेच रहा है, जो चाट या मूली बेच रहा है, और ये बात हमारे इधर एक बड़ी गैर मामूली सी बात है, ये बड़ा खुशकुल तजर्बा है। अगर रियासत और उसके इदारों ने बेहतरी का फैसला किया मुबारकबाद का मुस्तहिक है, इसको उनको रियासत को चाहिए, जिस तरह आयशा मुमताज ने बेहतर काम किया उससे इन्वायरमेंट बनता है ना, हम तनकीद ही हरम करते हैं, जो काम अच्छे हैं उनको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। इसी तरह दूसरा तजर्बा मुझे हो गया सिविल हॉस्पिटल का, आप सब जाकर विजिट कर सकते हो, वह कैंटीन के ऊपर टोपियां नहीं है, सफाई 60-70% बेहतर महसूस हुई है, खराबियां तो है बेतहाशी हमारे ओवरऑल। बाकी दूसरा पहले वहां पे 8-10 पेशेंट से पूछा कि जनाब आपको यहां पे पहले हालांकि बड़ी मशहूर मयूसफुल खबरें सुनते थे वहां पे, लेकिन इस जितने पेशेंट से मिले हैं हर पेशेंट को बेड प्रॉपर किया गया है, हर पेशेंट को मेडिसिन दी गई है। ये मैं आपको पर्सनल आपको भी दोस्त जाके चेक कर सकते हो। कुछ लोग मुझे कह रहे हैं कि आप क्या है हाँ भाई फलानी पार्टी का तो आप उसको कह रहे हैं, ये इशू नहीं है यार, ये इलेक्शन तक है। मैं भी यार इलेक्शन तक है ये नहीं है इशू है, अच्छा काम हुआ उसको कहना चाहिए अच्छा है, अलबत्ता ये इसको मुस्तकिल होना चाहिए। हमारे इदारों को भी चाहिए कि अपनी देखिए अगर सेहत का इदारा अपना काम करेगा लोगों को कितना उसका फायदा होगा, एजुकेशन का इदारा काम करेगा सोसाइटी को डिलीवर होगा ना, जब सारे काम नहीं करते तो उससे एक हिजान पैदा होता है, एक मुआशरे के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट होती है। इसी तरह मेरा कहना है कि हम जहां बैठे हुए हैं हर फर्द रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपनी हद तक अपनी जिम्मेदारी अदा करे, वो मामला करे जो एक इंसान को करने चाहिए, जो अल्लाह का हुक्म है, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। बाकी इन डिटेल मुहतरम डॉक्टर यूसुफ फारूकी साहब तशरीफ लाए हैं, क्योंकि इनका मौजूद था नबी अकरम की सीरत की बुनियादें और असूल, तो उसमें एक पहलू जो था जिसमें डॉक्टर साहब का ख्याल था कि हमें तवज्जो ज्यादा देनी चाहिए और हमारे मुआशरे को उसकी बहुत जरूरत है,
और मुझे अक्सर तो लगता है कि इतने स्किल मौजूद की तरह आप बेसिक चीजों को बुनियादी चीजों को लाओ ताकि वो चीजें एड्रेस हो और वो चीजें बेहतरी के बायस होती है। तो उसी पे आज मोहतरम डॉक्टर यूसुफ फारूकी साहब की गुफ्तगू है लेक्चर है उनका और इसे दरखास्त करता हूँ डॉक्टर साहब आप तशरीफ लाए प्लीज और प्रोग्राम को आगे बढ़ाइए। मोहतरम सदर मजलिस इन कॉन्फ्रेंस के मुंतजिमीन और मुअज्जज हाज़रीन किराम, आज का मौजू हमारा इस लिहाज से बहुत अहम है कि हम सीरत तैयबा और उस्वाए हसना के हवाले से खुद एहतसाबी या मुहासबे नफ्स पर गुफ्तगू करेंगे। और ये मुहासबे नफ्स असल में एक बहुत ज़रूरी अमल है कि जो इंसान की शख्सियत के अंदर एक निखार मुसलसल पैदा करता रहता है। लेकिन हम मुहासबे से पर गुफ्तगू करने से पहले दो बुनियादी तस्वुरात हैं जिनकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा। हमारे एहतसाबी एक तो इंफरादी एहतसाब है, एक इज्तिमाई या इदारों की जानिब से एहतसाब है। उसके अंदर बसा औकात हम बहुत सी चीज़ें नज़रअंदाज कर देते हैं और हमने ये समझ लिया है कि एहतसाब शायद सिर्फ सज़ा का नाम है। ऐसा नहीं है, ये सिर्फ सज़ा का नाम नहीं है। इसके साथ दो बुनियादी तसव्वुरात आप देखेंगे कि शरीयत में मुसलसल चलते हैं। एक तसव्वुर यह है कि इंसान की शख्सियत में मुसलसल इम्प्रूवमेंट या एडवांसमेंट होती रहनी चाहिए, उसके अंदर एक बेहतरी का लेवल जो है वो मुसलसल आए। तो इम्प्रूवमेंट जो है वो एक बहुत अहम है जिसको हम कहते हैं इर्तिका। आपका इंटेलेक्चुअल इर्तिका है, फिजिकल इर्तिका है, जो भी है वो एक इर्तिका की कैफियत रहनी चाहिए। ये इर्तिका कैसे आएगा उसका फिर सारा का सारा इल्म इंसान के पास होना चाहिए। दूसरी फिक्र है इस्लाह, असल मकसद इस्लाह। हम खुद एहतसाबी की तरफ आते हैं तो उसका मकसद भी इस्लाह है। ये किसी को कंडम करना या किसी की तौहीन और तजलील करना ये असल मकसद नहीं है जी। असल मकसद है इंसान की इस्लाह, और इस्लाह के फिर हमें तरीके ढूंढने होंगे, हमें क्या तरीका इख्तियार करना चाहिए। बसा औकात कुछ असबाब ऐसे पैदा हो जाते हैं जिससे इंसान के अंदर कुछ ऐसे रिएक्शंस पैदा होते हैं कि उन रिएक्शंस की वजह से इंसान एक गलत काम कर बैठता है। तो अब हमारी ये जिम्मेदारी होगी कि हम उन असबाब को दूर कर दें, उन असबाब को समझे। तो ये दोनों चीजें इर्तिका और इस्लाह, इन दोनों को आप सामने जहन के अंदर रखेंगे तो फिर इंशाल्लाह ये एहतसाब का जो मौजू है ये ज्यादा बेहतर तौर पर हम समझ सकेंगे। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार सलाहियतें दी है। ये सलाहियतें बहुत आम हैं। इन सलाहियतों का इदराक क्या हमने अपने बच्चों के अंदर पैदा किया या नहीं किया? और इतनी बेशुमार सलाहियतें हैं कि इंसान उन सलाहियतों को पूरी तरह इस्तेमाल भी नहीं कर पाता है। अगर माहिरीन नफ्सियात हो तो उन्हें शायद ज्यादा मालूम होगा कि इंसान के ब्रेन के अंदर जो सलाहियतें हैं इंसान का तो अभी इदराक ही नहीं, कहाँ इस्तेमाल कर पाता है जी। वो अच्छे से अच्छे लोग जो हैं 10% 12% अपनी दिमागी सलाहियतों का इस्तेमाल करके दुनिया से चले जाते हैं और 90% तो उनकी सलाहियतें अभी उन्होंने कोई काम ही नहीं दिखाया। तो उसकी वजह यह है कि हम अपनी अंदरूनी सलाहियतें जो अल्लाह ताला ने पैदा दी हैं हमें, हमें उनका सही इदराक नहीं है। अगर उनका इदराक हो जाए तो फिर अपने माशरे की तहजीब, उसकी इस्लाह, उसकी तामीर, तरक्की
इसके अंदर हमारी रफ्तार बहुत तेज हो जाएगी, फिर हम वो कछुए की चाल चलने वाले नहीं होंगे बल्कि हमारी रफ्तार बहुत तेज होगी और फिर तामीर की तरफ होगी। असल चीज ये है कि हम तामीरी राहों के ऊपर अपनी सलाहियतों को लगा लें और इंसान के अंदर जो एक शर की सलाहियत है उसको हम मिनिमाइज इतना कर दें कि वो इंसान उनका इस्तेमाल न कर पाए। इसी वजह से इल्म नाफे की भी बात होती है कि इल्म नाफे तो असल में सोसाइटी को हमने फायदा पहुंचाना है, तो सोसाइटी को फायदा पहुंचाना तो जब भी होगा कि जब आप मनफात का बख्श काम करेंगे। एक तबीब अगर कोई अच्छी दवा ईजाद कर देता है तो ये इल्म नाफे है और मरीजों को जितना फायदा हो रहा है ये उसके लिए सदका जारिया बनता चला जा रहा है। एक प्रोफेसर नई थ्योरी लेकर आ रहा है, वो थ्योरी कि जो शख्सियत और किरदार साजी के अंदर मुफीद साबित होगी तो उसके लिए तो ये एक सदका जारिया बन जाएगा। तो हर शोबे जिंदगी में हमारे पास मैदान तो मौजूद हैं, उनमें काम करने की जरूरत है। अच्छा, अब आगाज कहां से होगा? आगाज को देखना होगा कि हम अपना काम का आगाज कहां करें से करें। कुरान हकीम और अहादीस नबवी जो है वो हमें इस बात की तरफ तवज्जो दिलाती हैं कि इंसान अपने एहतिसाब का अमल तो बिल्कुल शुरू से आगाज से चलता है। तो ये कहां से आगाज करें हम अपने एहतिसाब का, तो उसके अंदर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की एक बड़ी अहम हदीस है और उन्होंने अपनी हदीस की किताब अलजामिउस सहीह का आगाज ही उस हदीस से किया है। गोया इमाम बुखारी का लगता है कि वो खुद भी अपना एहतिसाब कर रहे थे कि मैं दिया जायजा ले लूं कि मेरी नियत इस किताब लिखने से क्या है। इस किताब लिखने से मेरी नियत लोगों को इल्म पहुंचाना है और लोगों की इस्लाह करना है, तो इसका मतलब मेरी नियत दुरुस्त है, और अगर कोई और गलत शामिल हो गई नियत तो फिर मेरी नियत सही नहीं होगी। तो ये रिवायत भी बहुत मजबूत रिवायत है, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने इसको रिवायत किया है कि इन्नमल आमालु बिन्नियत وَإِنَّمَا لِامْرِئٍ مَّا نَوَى فَمَن كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَن كَانَ هِجْرَتُهُ إِلَى دُنْيَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَتْ إِلَيْهِ کہ اعمال کا سارا کا سارا دار و مدار نیتوں کے اوپر ہے۔ اگر کسی شخص نے ہجرت کی نیت कि अल्लाह और उसके रसूल की रजा और खुशनुदी के लिए तो वो अल्लाह के यहाँ मकबूल, और अगर उसका मकसद कुछ और है जी, दुनिया कमाना है और मकासिद है जी, दुनिया कमाने के अंदर भी नियत का बड़ा दारोमदार है, वो दुनिया भी नेक काम के लिए कमा रहा है तो फिर वो दुनिया नहीं रही बल्कि वो भी दीन ही का हिस्सा बन गया है, तो वो भी इबादत के अंदर आ जाएगा। तो आपके आमाल के लिए नियत जो है इसका सबसे पहले जायजा लेना बड़ा जरूरी है कि हम अपनी नियतों का जायजा लेते रहें कि नियतों ही के ऊपर सारी जिंदगी का दारोमदार है। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह ये इन्होंने एक अस्सुनन के नाम से हदीस का एक मजमुआ मुरत्तब किया जो सिहाए सित्ता में शामिल है, तो वो फरमाते हैं कि उनके सामने बेशुमार अहादीस थी, हजारों अहादीस थी, उन हजारों अहादीस में से उन्होंने कुछ 4,800 अहादीस का इंतखाब किया कि अपनी किताब के लिए। फिर इन 4,800 अहादीस के अंदर कहते हैं कि मैंने मुस्तनद तरीन अहादीस को तो जमा कर लिया लेकिन इन तमाम अहादीस के मफाहिम और मानी पर मैंने गौर और फिक्र किया, तो मैंने गौर और फिक्र किया तो मुझे 4 हदीसें ऐसी मिली कि जो इन तमाम का निचोड़ थी। उन 4 का इंतखाब करके उन्होंने उसको जिक्र किया, उनमें से सरे फहरिस्त है इन्नमल आमालु बिन्नियात,
کہ انما الاعمال بالنیات یہ ایک بہت بنیادی اور اصولی روایت ہے اور انسان کی اصلاح اور اس کے رفام بلکہ حتیٰ کہ اس کے ارتقائی مراحل کے اندر بھی اس کی نیت کا بہت بڑا عمل دخل ہے. اچھا اور بھی انہوں نے پھر احادیث کا ذکر کیا, اس کو میں یہاں ان کو میں یہاں چھوڑتا ہوں. اچھا نیت جو ہے اس کا قلب سے بھی تعلق ہے, دماغ سے بھی گہرا تعلق ہے. لہذا اس کی نیت کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنا دماغ کی میں جو سوچ اور فکر آ رہی ہے اس کو بھی اور اپنے دل دونوں کی طرف توجہ کریں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلا دیا ہے کہ الا ان فی الجسد مسوہ اذا صلحت صلح الجسد کل واذا فسدت فسد الجسد کل.